कलमदा रोड की खबर का असर, आज से शुरू हुआ काम। फैजपुर से बड़ी खबर। कल हमने आपको हमारे चैनल के जरिए बताया था कि कलमदा रोड जो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद हाई स्कूल जाने का रास्ता है, कितना बुरी हालत में है। सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे और बरसात के पानी की वजह से बच्चे और स्थानीय नागरिकों को रोज़ाना भारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था। इस मुद्दे को एनसीपी के उप जिला अध्यक्ष नासिर शेख ने भी सोशल मीडिया पर उठाया था और नगर पालिका से तुरंत कार्रवाई की मांग की थी। वही हाई स्कूल के प्रिंसिपल हाजी जाकिर सर ने निवेदन और कुर्बान मेंबर की लगातार कोशिश से नासिर हुसैन जिला उपाध्यक्ष रावेर लोकसभा एनसीपी अजीत पवार गट ने इस विषय को गंभीरता से लेते हुए नतीजा ये हुआ कि आज से फैजपुर नगर पालिका ने इस सड़क पर मरम्मत का काम शुरू कर दिया है। आप देख रहे हैं कौमी एकता न्यूज़ चैनल। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लाल बटन दबा दो। दबा। आगे लो जरा, ले आगे थोड़ा बस।